अस्सलाम वालेकुम। यार भाईजान वो यार मौसम बहुत खराब है यार। यार वो यहाँ पर बाजरे वाली की दुकान कहाँ है? बाजरा तो बजरी। हाँ, बाजरे वाली की दुकान यहाँ से आप जब कहाँ? बाहर निकलेंगे ये क्या आप बीमार वगैरह हैं तो कम से कम यार नजला हो रहा है यार, नजला हो ये रहा है। क्या अजीब बात है, इंसानों वाली हरकतें करो यार। अजीब इंसान हो यार, इंसानों वाली हरकतें करो यार। वो क्या है? क्या मतलब क्या हुआ, बीमार हो, नजला है, जुकाम तो मास्क वगैरह लगा के यहाँ से बाहर जाओ या घर में बैठ जाओ कम से कम यार। यार बजरी वाली की दुकान पर है। बाजरी वाले की दुकान बता दूंगा, लेकिन ये तो कोई हरकत नहीं हुई ना, बार बार ऐसे नजला जुकाम वगैरह मुझे भी बीमार करवा दोगे आप। चलो